हाँ जी भाई, तो अपने गन्नों के बारे में भाई आपको 2 अपडेट देना था, जो कि भाई लिटरली टाइमिंग पे इसके भाई इंजन पे थोड़ा सा इफेक्ट करता है। सबसे पहला है तो यार ये वाला फ़िल्टर चेंज हो चुका है, और दूसरा इसके इंजन के नीचे यहाँ पे एक फ़िल्टर होता है, इधर की साइड कहीं पे होता होगा, ठीक है ना, यहाँ पे होता होगा, मेरे को दिख नहीं रहा है, ये रहा होता होगा, मेरे को दिख नहीं रहा है अभी। तो वहाँ पे 2 फ़िल्टर होते हैं भाई, वो दोनों ही फ़िल्टर चेंज हो गए। एक छोटा इतना बड़ा सा फ़िल्टर होता है, एक ये बड़ा वाला फ़िल्टर होता है, जहाँ से भाई ये सांस लेती हैं गाड़ियाँ, और इनके परफॉर्मेंस पे ना मतलब तगड़ा वाला बूस्ट आता है भाई साहब। तो भाई ये पार्ट 1 है मॉडिफिकेशन का। भाई मैं मॉडिफिकेशन सीरीज़ शुरू करने की सोच रहा हूँ, बट इसे पार्ट 1 आप मान के चलना। और भाई दूसरी चीज़ ये कि भाई 1-2 फिल्टर्स में चेंज हो गए, और जितने भी अपडेट हैं भाई, जो भी चेंज कराने वाला है, जो भी चेंज करना है, वो मैं सब कुछ आपको डिटेल नेक्स्ट वीडियो में बता दूंगा। बट अभी के लिए भाई लुक चेक करो, धूली नहीं है, बट ठीक है, फिर भी प्यारी लग रही है।